ये बहुत खूबसूरत बर्ड्स हैं यहाँ पे। अभी हम साइंस पिट पे आए हुए हैं। बहुत ही ज़बरदस्त बेंचेस लगी हुई हैं यहाँ पे। बड़ा ज़बरदस्त इन्वायरमेंट है और ये बर्ड्स खेल रही हैं। ये बर्ड्स मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। बहुत ही खूबसूरत बर्ड्स हैं ये यहाँ पर। वाओ वाओ, ये बर्ड टर्न करती है ना तो नीचे से वाइट है, वो सनलाइट की लाइट से वो ऐसे जगमग कर रही है। इट्स वेरी वंडरफुल। वाओ वाह, बहुत प्यारी बर्ड्स हैं ये। अल्लाह ताला की नेचर बहुत ज़बरदस्त है और हमें मौका नहीं मिलता इंजॉय करने का। अल्लाह ताला हमें मौका दे। वाह यार, सो सो वंडरफुल। मुझे इन बर्ड्स का नाम नहीं पता है मगर ये बहुत खूबसूरत लग रही हैं। मेरे ख्याल से ये फिशेस भी पकड़ रही हैं शायद। सिग्नल्स दे रही हैं। वाह बहुत खूबसूरत है यार। इट्स वेरी अमेजिंग। वाह वाह, ये सारी वाह, ये लैंड कर गई सारी बर्ड्स। वाह वाह वाह, दोबारा उड़ना शुरू हो गई। दिल नहीं भर रहा, इस वीडियो को कंटिन्यू करने का दिल चाह रहा है। जितना देखो उतना ज़बरदस्त है। ये सारी लैंड कर गई, सारी बैठ गई, ये सारी बर्ड्स यहाँ पे बैठ गई। वाह, ये समंदर है और यहाँ पे बेंचेस भी लगी हुई हैं। बहुत ज़बरदस्त इन्वायरमेंट है इस वक्त। चलो, थैंक यू।